नंबर 1, प्रकृति ईश्वर की सुंदर रचना है जिसे उन्होंने हमें एक अनमोल उपहार के रूप में आशीर्वाद दिया है। नंबर 2, दुनिया वो नहीं जो दिखती है। दुनिया तो प्रकृति के 7 रंगों से ही खिलती है। नंबर 3, वो इंसान दुनिया में सबसे धनवान है जो कम से कम में भी संतुष्ट है, क्योंकि संतुष्टि ही प्रकृति की दौलत है। नंबर 4, आप खुद से मिलते हैं जब आप प्रकृति को करीब से देखते हैं। नंबर 5, पुस्तक और प्रकृति से बेहतर दोस्त इस दुनिया में और कोई नहीं।